हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बेस्ट इन इंडिया रिव्यू चैनल। चलिए देख लेते 1.5 टन एयर कंडीशनर विद 5 स्टार रेटिंग कौन सी इंडिया में अवेलेबल है। प्लीज इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। नंबर 5 पर गोदरेज 1.5 टन 5 स्टार इन्वर्टर स्प्लिट एसी। इसमें 5-in-1 कन्वर्टेबल एसी इन्वर्टर कंप्रेसर के साथ 100% कॉपर कंडेंसर कॉइल, R32 रेफ्रिजरेटर गैस, आइसेंस टेक्नोलॉजी, 111 से लेकर 150 स्क्वायर फीट रूम मतलब मीडियम साइज रूम के लिए बेहतरीन इन्वर्टर स्प्लिट एसी है। बेस्ट ऑफर एंड डिस्काउंट नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। नंबर 4 पर कैरियर 1.5 टन 5 स्टार इन्वर्टर स्प्लिट एसी। इसमें आपको फ्लेक्सिबल कन्वर्टेबल 6-in-1 इन्वर्टर टेक्नोलॉजी, 100% कॉपर कंडेंसर कॉइल, स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन, R32 रेफ्रिजरेटर गैस, 111 से लेकर 150 स्क्वायर फीट रूम में मतलब मीडियम साइज रूम के लिए बेहतरीन एयर कंडीशनर। बेस्ट ऑफर एंड डिस्काउंट नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नंबर 3 पर सैमसंग 1.5 टन 5 स्टार एआई इन्वर्टर स्मार्ट स्प्लिट एसी। इसमें आपको 5 स्टेप कन्वर्टेबल 4-वे स्विंग, वाईफाई वॉइस कंट्रोल, अलेक्सा, R32 रेफ्रिजरेटर गैस, कॉपर कंडेंसर कॉइल, 150 से लेकर 180 स्क्वायर फीट रूम के लिए बेहतरीन एयर कंडीशनर है। बेस्ट ऑफर एंड डील्स नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। नंबर 2 पर ब्लू स्टार 1.5 टन 5 स्टार इन्वर्टर स्प्लिट एसी। इसमें आपको 5-in-1 कूलिंग मोड, स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन, सेल्फ डायग्नोसिस, टर्बो कूल टेक्नोलॉजी, R32 रेफ्रिजरेटर गैस, 121 से लेकर 180 स्क्वायर फीट रूम मतलब मीडियम साइज रूम के लिए बेहतरीन स्प्लिट इन्वर्टर एसी है। आपको एक अच्छा और बेहतरीन वाला एसी चाहिए तो लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से आपको ऑफर एंड डील्स भी मिलेंगे। नंबर 1 पर LG 1.5 टन 5 स्टार ड्यूल इन्वर्टर स्प्लिट एसी। इसमें आपको 6-in-1 वाला कूलिंग एआई कन्वर्टेबल, R32 रेफ्रिजरेटर गैस, 744 यूनिट की एनुअल एनर्जी कंजप्शन, स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन, 111 से लेकर 150 स्क्वायर फीट रूम के लिए बेहतरीन एसी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट वीडियो।